सो है गाइस, वेलकम बैक टू जी के इलेक्ट्रिक चैनल। तो ये एक शॉर्ट वीडियो बना रहा हूँ ताकि अभी साइट में क्या हो रहा है। ये साइट मैंने पहले भी खोल लिया था, तो मैंने लॉन्ग वीडियो हो गई थी तो मैंने बताया था कि दोनों कैपेसिटर चेक करो। इसमें दिक्कत क्या है, बेसिक सी प्रॉब्लम है। सिर्फ इसकी जो इस साइड, जो ये वाला साइड है ना, ये बिल्कुल ओके है। जो ये वाला साइड की सिर्फ ट्रैवल की वायरिंग करने पे हमिंग आने लग जा रही है दोनों तरफ, इसकी वजह से। अब दिक्कत क्या हो रही है, तो पावर स्पीकर के दोनों वायर हटा के और पावर ऑन करके इसकी वोल्टेज चेक करनी है। ये देख लिया आप, तो दोनों कैपेसिटर का ग्राउंड हो गया और ये माइनस हो गया, प्लस होगा। तो ग्राउंड प्रूफ यहाँ रख के चेक करिए। वोल्टेज दिखा दूँ मैं आपको, एक तरफ 22.2 और एक तरफ 21.7। तो ये हमारे कैपेसिटर की दिक्कत है। इस वाले नेगेटिव कैपेसिटर को बदल दो, आपकी हमें की प्रॉब्लम 100% सॉल्व हो जाएगी। वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब प्लीज़ करें।